एक सादा लकड़ी का टुकड़ा और लक्ष्य श्री स्वामी विवेकानंद जी का लकड़ी का पोर्ट्रेट बनाना, वो भी बिना किसी मशीन की मदद के। न लेजर न CNC, सिर्फ स्क्रॉल सॉ की धार और हाथों की मेहनत। हर कट लिया गया है पूरी समझदारी और नियंत्रण के साथ, और हर रेखा दिखाती है कला और परफेक्शन का मेल। आपका स्वागत है हमारी YouTube चैनल द वुडन आर्ट्स पर। हमारी चैनल पर हम वुडन होम डेकोर की प्रोडक्ट्स बनाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है तो कृपया हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम स्वामी विवेकानंद जी की प्रिंट को MDF प्लेवुड पर लगा देंगे। अब हम फोटो में ड्रिल कर लेंगे ताकि हम स्क्रोल सॉ मशीन में कटिंग कर सकें। अब हम स्क्रॉल सॉ मशीन में स्वामी विवेकानंद जी के पोर्ट्रेट का कटिंग चालू करेंगे।
अगर आप भी किसी सेलिब्रिटी या फिर अपने किसी फेवरेट इंसान का ऐसा वुडन पोर्ट्रेट आर्ट बनवाना चाहते हो तो हमें स्क्रीन पर दिए गए कोड को स्कैन करके या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से हमें वैसे कांटेक्ट करें। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारी चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें।